السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله بالعالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين ما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد صدق الله العلي العظيم ماه رمضان المبارك میں ہم 30ویں پارے کی آخر سے تفسیر شروع کریں گے انشاءاللہ سب سے پہلے معوذتین یعنی کہ سورہ فلق اور سورہ ناس ہے انہیں معوذتین کہا جاتا ہے تعوذ کہتے ہیں پناہ مانگنے کو کسی کی پناہ لینا اور یہاں ان دونوں صورتوں کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ طلب کی جاتی ہے اللہ کی پناہ میں بندہ آ جاتا ہے یعنی اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے پناہ کا مطلب حفاظت ان دو صورتوں کی بڑی فضیلتیں آئی ہیں یہ دو صورتیں ایک ساتھ نازل ہوئی دونوں کی دونوں صورتیں مدنی ہیں پورا 30ویں پارہ مکی ہے لیکن یہ دو صورتیں یہ مدنی ہیں مدینہ منورہ میں ایک ساتھ نازل ہوئی اور ان کا شان نزول یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کر دیا گیا لبید ابن عاصم نام کے ایک شخص نے حضور پر جادو کیا اور جب سرکار پر جادو کیا تو اس کے اثرات ظاہر ہوئے اللہ کے رسول کی ذات پر وہ اثرات یہ تھے کہ آپ دنیاوی کام بھول جاتے تھے کیا کہ نہیں کیا وہ بھول جاتے آپ کو ایسا لگتا ہے میں نے کر لیا وہ کام حالانکہ آپ وہ بھول گئے تو دنیاوی کام اخروی کام نہیں یا دینی کاموں میں نہیں لیکن دنیاوی کاموں میں یہ اثر ہوا کہ آپ بھول جایا کرتے تھے اور یہ مقام نبوت کے خلاف بھی نہیں ہے بعض لوگوں نے کہا کہ یار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کا اثر ہو یہ تو نبی ہونے کے یعنی شان کے خلاف ہے حالانکہ ایسا بھی نہیں یہ مقام نبوت کے خلاف بھی نہیں اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر بیماری کا اثر بھی ہوتا ہے اور ساری دیگر مصیبتیں پریشانیاں بھی آئیں آپ زخمی بھی ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں دونوں چیزیں ارشاد فرمائے دو چیزیں ایک تو یہ کہ واللہ یعصمک من الناس اللہ لوگوں سے آپ کی حفاظت فرمائے گا اور دوسری آیتوں میں فرما کہ یہ نبی جادو کیے ہوئے نہیں ہیں یعنی ان پر جادو کا اثر نہیں ہے کفار و مشرکین کہتے تھے کہ ساحر ہذا ساحر یہ جادوگر ہے یہ پاگل ہے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں معاذ اللہ تو اللہ نے وہاں ان کی تردید فرمائی کہ یہ جادوگر نہیں ہے تو کہتے ہیں پھر حضور پر جادو کا اثر مسحور نہیں ہے ان پر جادو کیا ہوا نہیں ہے ساحر بھی نہیں اور مسحور بھی نہیں ہے جادوگر بھی نہیں ہے اور ان پر جادو کیا ہوا بھی نہیں ہے تو پھر اب یہ جادو کا اثر اگر ہو جائے تو یہ تو قرآن کے بھی خلاف ہو جائے گا اور پھر اللہ کی حفاظت کا وعدہ ہے اللہ لوگوں سے حفاظت فرمائے گا تو یہ کیسی حفاظت کہ جادو کا اثر ہو جائے تو علماء نے اس کا جواب دیا کہ پہلی بات تو یہ کہ اللہ نے لوگوں سے حفاظت کا وعدہ کیا مطلب یہ کہ لوگ آپ کو شہید نہیں کر سکتے آپ کو قتل نہیں کر سکتے اللہ نے محفوظ فرما لیا لیکن زخمی کر سکتے ہیں جادو کر سکتے ہیں جنگ احد میں سرکار زخمی ہوئے خیبر کی ایک بوڑھی عورت نے سرکار کو زہر آلود بکری کا گوشت کھلا دیا تو سرکار پر اس زہر کا بھی اثر ہوا تو ویسے ہی اگر کسی نے جادو کیا تو اس کا بھی اثر ہوا اور اس سے کوئی خرابی لازم نہیں آئی دین میں کوئی خرابی نہیں ہاں دنیا بھی چیزیں تھوڑی بھول جاتے ہیں دوسرا یہ کہ آپ جادو کیے ہوئے نہیں ہیں مطلب یہ کہ آپ پر کوئی ایسا جادو نہیں کیا گیا کہ جس کی وجہ سے آپ کی دماغی حالت دماغی توازن خراب ہو گیا آپ کچھ بھی اول فول بول رہے ہیں ایسا نہیں ہے کفار جو کہتے تھے کہ آپ پر جادو کر دیا گیا ان کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ آپ پر جادو کیا ہوا ہے تو یہ یعنی کچھ بھی بولتے ہیں کچھ بھی
बोल देते हैं, अल्लाह का कलाम नहीं है इन पर, अल्लाह का कलाम नाजिल नहीं होता, लेकिन ये कुछ भी बोलते हैं। हालांकि ऐसा तो अल्लाह ने उस बात की तरदीद फरमाई, लेकिन जिस्मानी तौर पर जादू का असर हो जाए तो इसमें कोई ख़राबी नहीं। तो सरकार पर ये जादू का असर हुआ। हज़रत उक़बा इब्न आमिर रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत है, और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा की रिवायत है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा फरमाती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात में सोए, फिर सुबह उठे और आपने इरशाद फरमाया कि मुझे ख्वाब में, यानी कि जिब्राइल और मिकाइल थे, दो लोग थे, वो नज़र आए, एक सिरहाने बैठे, सर के पास बैठे, एक पैरों के पास पाइंती में बैठे, और दोनों आपस में बातचीत कर रहे हैं। सिरहाने वाले ने कहा, यानी दोनों आपस में बात कर रहे हैं, एक ने कहा कि इन पर जादू कर दिया गया। दूसरे ने पूछा कि किसने किया, उन्होंने कहा कि यहूदियों का या तो हलीफ था या वो यहूदी था, मुनाफिक शख्स था, और मुसलमानों के साथ मिलता जुलता भी था। कहा इस हुजूर पर लबीद इब्ने आसम ने जादू कर दिया है। कहा वो जादू कहाँ किया है? तो दूसरे ने, यानी कि उन्होंने पूछा कहाँ किया, तो फिर ये सिरहाने वाले ने जवाब दिया कि वो जादू कंघी के दंदानों पर बालों में लपेट कर, गिरहें मार कर, धागे में गिरहें बांध कर, फिर उसे एक खजूर के शगुफे में बंद करके एक कुएं में, फला कुएं में रखा गया। सरकार फरमाते वो कुआं भी मुझे ख्वाब में बता दिया गया। फिर जब सरकार बेदार हुए, सरकार ने ये सारा वाकया बयान किया, और उसके बाद फिर हज़रत अली करमल्लाह तआला करीम, हज़रत अम्मार बिन यासिर और चंद साहबा को भेजा उस कुएं के पास, और फिर उस कुएं के अंदर से वो चीज़ निकाली गई। तो सरकार, यानी कि कंघी, जिस कंघी से कंघी फरमाते थे वो कंघी थी, उसमें सरकार के चंद बाल मुबारक थे, और एक धागा था जिस पर गिरहें लगी हुई थी, यानी कि गांठ लगी हुई थी। तो ये सारी चीज़ें निकाली गई, और फिर तब जाकर ये दोनों सूरतें नाजिल हुई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये एक एक आयत पढ़ते जाते, एक एक गांठ खुलती जाती और जादू का असर दूर होता गया। ये दोनों सूरतों में 11 सूरतें हैं, 11 गांठ लगी हुई थी, गिरहें लगी थी, वो 11 की 11 गांठें, 11 आयतें पढ़ी, 11 आयतें हैं दोनों सूरतों में। तो 11 आयतें पढ़ी और 11 गिरहें खुल गई, उसके बाद फिर वो चीज़ें जला दी गई। बाज़ रिवाज़ों में आता है कि एक पुतला भी निकला था, मोम का बना हुआ पुतला था, और उसमें सुइयां लगाई गई थी, तो वो सुइयां एक एक करके निकलती गई और सरकार से वो जादू का असर ज़ाहिल हो गया। बहरहाल इससे एक बात ये पता चलती है कि हमारे बालों, इंसानी बालों पर जादू होता है, तो हमें अपने बालों की हिफाजत करनी चाहिए। ख़ास तौर पर औरतें, वो अपने बालों को वैसे ही फेंक देती है, तो वो ऐसे न फेंकें कहीं भी, यानी कंघी की तो ज़्यादा बाल उतरते औरतों ही, कि हमारे छोटे मोटे होते हैं, ज़्यादा जल्दी पकड़ में भी ना है, लेकिन जिसके बड़े होते हैं वो या औरतें, तो वो कंघी करके फिर जब बाल, यानी कंघी में आए, तो ऐसे लपेट कर फेंक दिया बाहर, तो कोई भी उस पर जादू कर सकता है। तो इससे बचने की, यानी कि लिए हमें चाहिए कि हम बालों की हिफाजत करें, ख़ासतौर पर औरतें। बहरहाल इन दोनों सूरतों की फजीलतों में ये है कि ये दोनों सूरतें मुआवज़तैन जो है ना, वो नाजिल ही हुई है, तमाम आफतों, बलिया, जादू, नजरे बद, सारी परेशानियों से नजात के लिए ये दोनों नाजिल हुई है। तो बंदे को किसी और चीज़ की ज़रूरत ही नहीं है। हज़रत उक़बा इब्न आमिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दोनों सूरतें मुझे सिखाई, और सरकार ने फरमाया कि जब तुम सुबह उठो तब और रात में सो उससे पहले, तुम ये दोनों सूरतें और सूरह इख़लास, यानी कुलुल्लाह शरीफ की सूरत, और ये दोनों सूरतें 3-3 बार पढ़कर अपने ऊपर दम कर लिया करो। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा फरमाती है सरकार का ये मामूल था कि सोने से पहले ये तीनों सूरतें 3-3 बार पढ़ते और बेदार होने के बाद भी पढ़ते, यहाँ तक कि मर्ज़े वफ़ात में जब थे, यानी कि आपका आखिरी वक्त था, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा फरमाती है कि मैं पढ़ देती थी और पढ़कर आपके हाथों पर दम करती, फिर आप अपने हाथों को अपने जिस्म पर फेर लेते थे, या मैं खुद आपका हाथ लेकर आपके जिस्म पर फेरती। कहते आपका हाथ क्यों फेरती थी और आपके हाथ पर दम क्यों करती? कहते इसलिए कि मैं पढ़ तो सकती थी लेकिन आप जैसा हाथ कहाँ से लाती, इसलिए मैं आपके हाथ पर दम करके आप ही के हाथ को आपके बदन पर फेर देती थी। तो ये दो सूरतें ऐसी अल्लाह तबारक व तआला ने हमें अता फरमाई। अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं कि इन दो जैसी सूरतें आज तक कभी कोई नाजिल नहीं हुई है। अल्लाह ने दो अजीम खजाने
अता फरमाए हैं। जो भी बंदा इन दो सूरतों के ज़रिए से अल्लाह की पनाह तलब करेगा, अल्लाह उसे अपनी पनाह में लेगा, अल्लाह उसे अपनी हिफाजत में ले लेगा, अपने ज़िम्मे करम पर लेगा। और बंदा तमाम, और ये सूरह फलक जो है उसमें दुनियावी परेशानियों से हिफाजत की यानी कि दुआ की गई है, और सूरह नास में उखरवी मुसीबतों से पनाह तलब की गई है। तो दोनों मिलकर दुनिया आखिरत दोनों में हमारी हिफाजत के लिए ये दो सूरतें काफ़ी है। तो सूरह मुआवज़तैन को हमें चाहिए कि हम ख़ुद भी पढ़ें, जो लोग पढ़ सकते हैं याद करके वो पढ़ें, रोज़ाना अपना मामूल बनाएं, और जो लोग यानी हमारे घर के छोटे बच्चे हों नहीं पढ़ सकते तो हम पढ़कर उन पर दम कर दिया करें, है ना, इसका बड़ा फ़ायदा है। अब देखें ये यानी कि अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, कुल ए महबूब आप फरमा दें, अऊज़ु मैं पनाह चाहता हूँ, मैं पनाह तलब करता हूँ, बिरब्बिल फलक सुबह के रब की, सुबह के रब की। फलक कहते हैं, वैसे फलक कहते हैं फाड़ने को, कोई भी फटी हुई चीज़ को फलक कहते हैं, और फाड़ने को फालिक, फाड़ने वाला। कुरान में फालिकुल असबाह का लफ्ज़ आया है ना, सुबह को रात की तारीकी को फाड़ने वाला, चीरने वाला, है ना। इसी तरह से फालिकुल हब्ब वन नवा, दाने को और खजूर की गुठली को फाड़ने वाला, फालिकुल हब्ब वन नवा। तो ये कुरान में अल्फाज है, फालिक और फरक का माना होता है फटना, फट जाना। तो चूंकि रात की तारीकी का पर्दा फटता है तो सुबह नमोदार होती है, तो इस वजह से इसे ये यानी कि फलक कहते हैं सुबह को। तो सुबह के रब की मैं पनाह चाहता हूँ, और ये सुबह के रब की इसलिए कहा गया कि चूंकि तारीकी के बाद यानी हमारी दुनिया में चाहे हमारी आखिरत में अगर तारीकी आए, दुनिया में मुसीबतों के ज़रिए से हमारी ज़िंदगी में अंधेरा आ जाए, तो अल्लाह तबारक व तआला ही की ज़ात है कि जो हमारी ज़िंदगियों में रोशनी पैदा कर सकती है, अल्लाह तबारक व तआला ही है कि जो हमारी ज़िंदगी में सवेरा ला सकता है। तो सुबह के रब की मैं पनाह तलब करता हूँ, मिन शर्री मा खलक, मिन शर्री यानी उस शर से, मा खलक जो कुछ पैदा हुआ यानी मखलूक के शर से मैं सुबह के रब की पनाह चाहता हूँ। अब यह मिन शर्री मा खलक कहकर, मा खलक जो कुछ पैदा किया हुआ है यानी जो कुछ भी पैदा हुआ, जो भी मखलूक हैं उसके शर से। अब ये मखलूक के शर से पता ही चला कि हर मखलूक में कुछ ना कुछ शर ज़रूर होती है, कुछ ना कुछ उनमें शर पाई जाती है, इंसानों में भी शर पाई जाती है, और जितनी भी मखलूक है चाहे वो दुनिया हो तो उसमें भी शर पाई जाती है। मालो दौलत हो, सोना चांदी हो, रुपया पैसा हो, हशरात अर्द हो, जानवर, दरिंदे, परिंदे, पानी, दरख्त, हर चीज़ में कुछ ना कुछ शर है यानी कुछ ना कुछ बुराई है, और ये फितरी चीज़ है। तो यहाँ हर चीज़ से यानी जो भी बुराई हो, मिसाल के तौर पर अगर कोई दरख्त ऐसा है कि बहुत फ़ायदेमंद है लेकिन उसकी कोई ऐसी चीज़ है जो जहरीली है, हम उसके शर से पनाह चाहते हैं, है ना। इंसान में बहुत सी चीज़ें फ़ायदेमंद होती है, इंसान एक दूसरे के लिए यानी कि मददगार होते हैं, बहुत फ़ायदे की चीज़ें होती है, एक दूसरे से फ़ायदा हासिल कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा शर का पहलू होता है, कभी आँखों से बुरी नज़र लगा देते हैं, कभी हसद करते हैं, कभी गीबत करते हैं, कभी बुराइयाँ करते हैं, एक दूसरे को नुकसान। तो जो भी मखलूक में जो भी शर हो, हम हर चीज़ से अल्लाह की पनाह चाहते हैं। आगे फरमाते हैं, वमिन शर ग़ासिकिन इज़ा वक़ब, ग़ासिक कहते हैं रात को, और वक़ब जब वो छा जाए यानी कि रात का अंधेरा छा जाए। तो वमिन शर ग़ासिकिन, और रात की यानी कि तारीकी के शर से, अंधेरे के शर से, इज़ा वक़ब जबकि वो छा जाए यानी कि बिल्कुल अंधेरा हो जाए, और अंधेरे में, तारीकी में और अंधेरे में बहुत से शर होते हैं, बहुत सी बुराइयाँ होती हैं। अंधेरा होता है तभी चोर चोरी के लिए निकलते हैं, डाके डालने के लिए डाकू निकलते हैं, अंधेरे ही में मूजी जानवर, अजियत देने वाले जानवर हमें अजियत पहुंचा सकते हैं, तकलीफ पहुंचा सकते हैं, अंधेरे का फ़ायदा उठाकर ही कोई किसी का मर्डर कर सकता है, कोई कुछ भी यानी कि नुकसान पहुंचा सकता है। तो उस अंधेरे से जब कोई छा जाए, उसके शर से यानी उसमें जो शर हो उससे भी हम पनाह चाहते हैं। वमिन शर नफाताती फिल उक़द, और गिरहों में यानी गांठ में, गिरहों में, उक़द कहते हैं गांठ को, है उसी से अक्द है, अक्द निकाह, निकाह की गांठ, है ना, और यह है उकद, गांठों, एक गांठ और ये गांठ। तो कहते हैं कि गांठों में फूंक मारने वालियों के शर से,
ومن شر النفاثات نفاثات کہتے ہیں نفس بمعنی پھونکنا نفاثات پھونکنے والیاں عورتیں تو گانٹھوں میں گرہوں میں پھونک مارنے والیوں کے شر سے پناہ چاہتے ہیں اب اس زمانے میں جو ہے نا وہ عورتوں کا یہ زیادہ کام تھا آج کل یہ کام عورتیں زیادہ نہیں کرتی لیکن کرواتی زیادہ تر عورتیں یہ عورتیں کرتی تو نہیں ہے زیادہ لیکن کرواتی زیادہ تر باپوں کے یہاں دیکھیں بھیڑ بھاڑ عورتوں کی زیادہ ہوتی ہے انہی کو سارے ٹینشن اور سارے مسئلے ہوتے ہیں ہے نا اس کے خلاف اس کے خلاف کبھی یعنی کہ جاتی ہیں تو یہ کام اپنے آپ کو اتنا غریب اتنا یعنی کہ مظلوم یعنی کہ وہ شو کرتی ہے تو سامنے والا یار بیچاری بہت پریشان حال ہے چلو اس کا کام کر دیتے پتہ چلا سب سے بڑی ظالمہ وہی ہے نا گھر میں سب کو پریشان کیے ہوئے وہی ہے تو یہ یعنی کہ آج کل پھونک مارنے والی نہیں ہے لیکن پھونک مروانے والی وہی ہے باپوں کے پاس جا کر اس زمانے میں یہ کام زیادہ تر عورتیں کرتی تھیں پھونک مارنے والیوں کے یعنی گرہوں میں بھائی گانٹھ مار کر پھونک کر اچھا یہ جادو ٹونے کے ذریعے ہم بھی پھونکے مارتے ہیں گانٹھ مار کر کالا دھاگا لوگ دے جاتے ہیں ہے نا تو ہم بھی اس میں گرہ لگا کر پھونک مارتے ہیں لیکن ہم قرآن کی صورتوں کے ذریعے گرہ لگاتے ہیں وہ جادو ٹونے کے ذریعے سے جادو کے الفاظ کے ذریعے سے وہ گرہیں لگاتے تھے وَمِن شَرِ حَاسِدٍ اِذَا حَسَدَ اور حسد کرنے والے کے شر سے جبکہ وہ حسد کرے حسد کرنے والے کے شر سے میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں ہے نا کب اِذَا حَسَد ایک بندہ جب تک حسد کر رہا ہے نا جلن ہے اس کے اندر جلن ہے آپ سے تب تک کوئی مسئلہ نہیں لیکن جب وہ حسد کرنے لگے حسد دل میں ہو کوئی مسئلہ نہیں لیکن وہ حسد کرنے لگے مطلب حسد کو اب وہ ظاہر بھی کرنے لگے حسد کے نتیجے میں وہ ہمیں نقصان پہنچائے تو پھر یہ نقصان ہم پر آئے گا جب بندہ ہم سے جلے گا صرف دل میں جلتا ہو کوئی مسئلہ نہیں لیکن دل میں جلنے کے ساتھ ساتھ اب اس نے ہمارا نقصان بھی شروع کر دیا ہمارا نقصان بھی ہمارے گراہکوں کو ہم سے دور کرنا شروع کر دیا اس کے یہاں سے مان لیا ایک دم سڑا ہوا خراب مال مارکیٹ اس سے اچھا تو وہاں سے لے لو ہمارا نقصان ہو گیا ہے نا یا اس نے کوئی جادو ٹونا ہی کروایا تب بھی ہمارا نقصان ہو گیا کسی دشمن کے ذریعے سے ہمیں نقصان پہنچوایا تو حسد جب تک دل میں ہو نقصان نہیں پہنچاتا لیکن جیسے ہی وہ اس کا نتیجہ اگر وہ کرے ہدا حسد ہے جب وہ حسد کرنے لگے یعنی کہ اس کا نتیجہ ظاہر کرے تو پھر ہمیں نقصان پہنچے گا تو ہم اس کے شر سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ چاہتے ہیں اور میں نے بتایا تھا کہ حسد کہتے ہیں جلن کو اور یہ جلن کیسے صرف جلنا نہیں بلکہ یہ تمنا کہ اللہ نے اسے جو نعمت دی ہے وہ اسے زائل ہو جائے مثال کے طور پر کوئی یعنی کہ بھائی مجھ سے جلے اور وہ یہ یعنی کہ چاہے کہ بندہ اتنا سب یعنی کہ یاد رکھتا ہے یا اتنا سب بولتا ہے بندہ تقریر اس کی آواز بند ہو جائے ہے نا اس کا دماغ خراب ہو جائے اس کے یادداشت چلی جائے یہ بھول جائے جتنا اس کو آتا ہے سب بھول جائے یعنی ایسا کوئی حسد کر سکتا ہے نقصان پہنچا سکتا ہے تو یہ نقصان پہنچانا کوئی کسی کے کاروبار میں حسد کرے تو پھر وہ اس کے یعنی کہ لیے تعویذیں دبوائیں کہ اس کا دھندا بند ہو جائے دوستی کسی کے درمیان بڑی گہری ہے یا رشتہ داری ہے تو دونوں کے درمیان دشمنی ہو جائے میاں بیوی کے درمیان دشمنی ہو جائے تو اس طرح کی یعنی کہ چیزیں یہ سب حسد کے نتیجے میں ظاہر ہوتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہمیں اس سے پناہ طلب کرنی چاہیے اور پھر رب نے آگے دوسری صورت میں فرمایا قل اعوذ برب الناس یہ یعنی کہ قل اے محبوب آپ فرما دیں یعنی کہ اے نبی آپ یہ بھی دعا کریں اعوذ برب الناس اعوذ معنی میں پناہ چاہتا ہوں بی رب الناس ناس کہتے ہیں لوگوں کو لوگوں کے رب سے یعنی لوگوں کے رب کی پناہ چاہتا ہوں تو ہم سب کا رب اللہ تبارک و تعالیٰ ہے ہم اس کی پناہ چاہتے ہیں ملک الناس لوگوں کے رب کی پناہ لوگوں کے بادشاہ کی پناہ ہم سب کا بادشاہ بادشاہوں کا بادشاہ شہنشاہ اللہ رب العزت ہے جو لوگوں کے بادشاہ کی پناہ چاہتا ہے الہ الناس جو لوگوں کا معبود ہے جو لوگوں کا معبود ہے اس کی پناہ یعنی کہ یا تین اللہ نے اپنی صفتیں تین صفت بیان فرمائی لوگوں کا رب یعنی لوگوں کا پالنہار لوگوں کا پالنے والا جو تمام لوگوں کا بادشاہ بھی ہے اور تمام لوگوں کا معبود بھی اب یعنی کہ جو پالتا ہے جو ہماری حفاظت کرتا ہے ہمیں رزق دیتا ہے ہماری رعایت کرتا ہے ہماری یعنی ہم اس کی رعایا ہیں وہ ہمارا یعنی کہ پالنے والا تو وہی بادشاہ اسی کی حکومت اور بادشاہت میں ہم رہتے ہیں تو جس کی بادشاہت اور حکومت میں رہتے ہیں جو ہمیں پالتا ہے کھلاتا پلاتا ہے
कहते वही माबूद है, वही माबूद है लोगों का, उसी की इबादत की जानी चाहिए, वही इबादत का मुस्तहिक है। मिन शर्रिल वस, अब ये तो यानी अल्लाह की तीन सिफतें, हम अल्लाह से पनाह चाहते हैं किन चीज़ों से, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, वसवसा डालने वाले है ना, और खिसक जाने वालों के शर से, पीछे हटने वालों के शर से, है ना। खन्नास कहते हैं खिसक जाने वाला, वो कहते हैं ना कि चिंगारी मार के खिसक लिया। सबसे बड़ा फितना यही है कि दो लोगों में यानी चिंगारी लगाई और फिर खुद खिसक लिया, है ना, वो दोनों लड़ते झगड़ते रह गए। तो ये सबसे यानी कि नेगेटिव बात ये है कि बंदा चिंगारी लगा कर निकल ले और लोगों के दरमियान फूट डाल दे। तो मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, खन्नास के वसवसों के शर से, खन्नास के वसवसों के शर से। अब ये यानी कि वसवसा जो है ना, वो कहते हैं किसे हैं, मख्फी आवाज़ को, पोशीदा आवाज़ को, छुपी हुई आवाज़ को वसवसा कहते हैं। अब ये वसवसा जो है ना, वो खुसर खुसर को भी कहते हैं। अब शैतान जो वसवसा डालता है ना, तो वो तो मख्फी आवाज़ है, हमको सुनाई कायम से सुनाई नहीं देती है, लेकिन हमारे दिल में वो कान में फूंक देता है, हमारे दिल में वो बात आ जाती है, हमारे दिल में वो बात आ जाती है। और लोगों में से जो शैतान है, लोगों में से जो शैतान है, वो ऐसे हैं कि कान में कह, कान में आकर कह जाते हैं और वो बात हमारे कान से डायरेक्ट पहुंच जाती है दिल में, है ना। अब हम उस बात की तहकीक भी नहीं करते, उसने कहा नहीं कहा, क्या हुआ, वो कैसा है, कुछ नहीं, हम उसके लिए दुश्मनी पैदा कर लेते हैं। तो खन्नास के यानी के पीछे हट जाने वाले या खिसक जाने वाले, वसवसों खिसक जाने वालों के वसवसों के शर से, अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरि नास, जो लोगों के दिलों में वसवसे डालते हैं, जो लोगों के दिलों में वसवसे डालते हैं। और ये वसवसे डालने वाले कहते सिर्फ शयातीन नहीं है, मिनल जिन्नती वन्नास, ये शयातीन लोगों में से भी हैं और जिन्नातों में से भी हैं, जिन्नातों में से भी ऐसे लोग मौजूद हैं जो लोगों के दिलों में वसवसे डालते हैं, और शयातीन में से भी हैं जो लोगों के दिलों में वसवसे डालते हैं। तो ये चाहे वो शयातीन के वसवसे हों, चाहे इंसानों के वसवसे हों, अल्लाह तबारक व तआला हमें दोनों के वसवसों से महफूज फरमाए। हते एक यानी कि रिवायत, एक हदीस मुबारक है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एतिकाफ़ में थे, हालत एतिकाफ़ में थे, आपकी ज़ौजे मोहतरमा हते सफ़िया बिनत हुया इब्न अख्तब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, आप जो हैं आपसे मुलाकात के लिए आई, मस्जिद में आई और आकर मुलाकात की सरकार से, फिर रात का वक्त था, मुलाकात के मतलब आई, बातचीत जो भी करनी थी वो बात की, अब जाने लगी तो सरकार छोड़ने के लिए दरवाजे तक आए, अब यानी कि छोड़ा वो जाने लगी तो दो अंसारी साहब ऐसे जा रहे थे, दो अंसारी साहब ही जा रहे थे, दोनों की नज़र पड़ी, फिर वो जल्दी जल्दी चलने लगे, दोनों साहबी जल्दी जल्दी चलने लगे, तो सरकार ने दोनों को बुलाया, इधर आओ इधर आओ, है ना, ये मेरी बीवी सफिया है, ये मेरी बीवी सफिया है। उन्होंने कहा अल्लाहु अकबर या रसूलल्लाह, हम आप पर कोई शक थोड़ी ना करते हैं, हम आप पर कोई तोहमत नहीं लगाते, हमने आपके बारे में ऐसा कुछ सोचा भी नहीं और हमने कुछ कहा भी नहीं। सरकार फरमाते हैं हाँ ठीक है, कुछ नहीं सोचा, कुछ नहीं कहा, लेकिन शैतान लोगों के दिलों में वसवसे डालता है। अभी सराहत हो गई, वजाहत हो गई तो बात क्लियर हो गई कि भाई बीवी है, कोई और नहीं है, वरना तो फिर क्या होता, लोगों के दिलों में ये शैतान जो है ना, चाहे वो इंसानों में से हो चाहे जिन्ना, वो वसवसे डालता, हाँ वो तो दूसरे के, वो उसकी कोई औरत थी, हाँ कोई लड़की थी, अरे वो उसकी बहन हो सकती है, वो उसकी बीवी हो सकती है, वो कोई भी हो, आपने हाँ कोई थी करके शुरू हो गए, लोगों में बातें फैलाना शुरू कर दी। तो ये वसवसे डालने का काम शैतानों का होता है, शैतान का काम होता है, चाहे वो इंसानों में से हो चाहे जिन्नातों में से हो। तो अल्लाह के रसूल ने क्लियर यानी कि क्लियर कर दिया कि भाई ये मेरी बीवी सफिया ही थी। उन्होंने कहा रसूल हमको ऐसा कोई मसला नहीं, कहा ठीक है नहीं है, लेकिन फिर भी वसवसा आ सकता है, तो इसे मैंने क्लियर कर दिया। हमें भी चाहिए कि हम कोई ऐसी बात ना रखें, अगर ऐसी बात की उठती है, कभी कभी होता है, जैसे एक बात याद आई मैं आपको बताऊँ, हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, आप यानी कि माल गनीमत में से तकसीम हुआ तो आपके हिस्से में कपड़ा आया, आपने उसका जुब्बा सिलाया, जुमा के यानी मिंबर पर खड़े हुए जुब्बा पहनकर, तो एक सहाबी खड़े हो गए, अच्छा अमीरुल मोमिनीन है यानी कि मुसलमानों के बादशाह है, वो खड़े हो गए, एक मुसलमान सहाबी वो खड़े हो गए, ए उमर ये जो कपड़ा है ना
वो इतना माने गनीमत में से मिला था तो इतना नहीं मिला था कि आपका जुब्बा बन जाता, यानी जोड़ा बन जाता, ऊपर का भी नीचे का भी पूरा जोड़ा बन जाता, इतना कपड़ा नहीं था। तो आपने माल गनीमत में से थोड़ा सा मार लिया, ये कहाँ से आया डबल? तो हज़रत उमर ने कहा मैं नहीं कहूँगा, है ना, मेरा बेटा मौजूद है अब्दुल्लाह इब्ने उमर, अब्दुल्ला खड़े हो जाओ, तुम बताओ, तुम बताओ। तो अब्दुल्ला इब्ने उमर ने खड़े होकर कहा कि हाँ मेरे वालिद को मिला वो इतना नहीं था, लेकिन मैंने अपना कपड़ा भी अपने वालिद को दे दिया ताकि उनका जोड़ा तैयार हो जाए, उनका जोड़ा तैयार। हज़रत उमर जैसा जलाली है ना, गर्म हो जाते, मार धाड़ की बात करते, उड़ा दो इसकी गर्दन, ऐतराज कैसे किया, उसने बोला कैसे, नहीं ऐसा नहीं। हाँ लोगों के दिल में वसवसा आया है, हम उसे क्लियर कर दें, उसे साफ कर दें। अल्लाह तबारक व तआला हमें जिन्नातों और इंसानों के शर से महफूज फरमाए, उनके वसवसों से महफूज फरमाए, और ये मुआवज़तैन को अपने मामूलात में हमें शामिल करने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।